गोपालगंज के गोपेश्वर कॉलेज में 9 दिवसीय एनसीसी शिविर का आयोजन किया गया। गोपेश्वर कॉलेज में चल रहे 9 दिवसीय एनसीसी प्रशिक्षण शिविर में इलाके के अलग अलग कॉलेज के एनसीसी कैडेट्स हिस्सा ले रहे हैं। एनसीसी के कर्नल नंदलाल यादव ने बताया कि इस प्रशिक्षण का उद्देश्य है कि छात्र छात्राओं को उच्च प्रशिक्षण देकर उन्हें अनुशासित बनाना है। प्रशिक्षण में फायरिंग और ड्रिल क्राफ्ट के साथ साथ कैडेट्स के मनोरंजन की भी व्यवस्था की गई। डिफेंस के तौर पे या सोशल वर्क में सिविल पॉपुलेशन को मदद करने के लिए कंधे से कंधे मिला करके चल सके। टाइम ऑफ नीड पे जब ज़रूरत पड़े आपकी, आप लोगों को हम लोग यूटिलाइज भी करते हैं। कभी कोई मेला हो गया, कोई सोशल अवेयरनेस हो गया, कोई साइकिल एक्सपीडिशन हो गया।